अभी के टाइम में बहुत सारे लोगों के पास इस प्रकार से मैसेज आ रहे हैं दोस्तों, अचानक कुछ अजीब सा आवाज कर रहे हैं दोस्तों। जैसे कि मैं बता दूं कि ये क्या मैसेज है, ये क्यों आ रहा है, किस लिए आ रहा है, सारा कुछ इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं भाई। तो अगर हम नए हो तो चलो को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आगे आपको इसी तरह से वीडियो मिलते रहेगा। तो दोस्तों जैसे कि बता दूं कि ये मैसेज बहुत सारा इंडियन के मोबाइल में, यानी हमारे देश में जो भी रह रहे हैं उनमें ये मैसेज आ रहा है। तो दोस्तों मैं बता दूं कि ये मैसेज जो कि हमारे भारत सरकार द्वारा सभी के मोबाइल में भेजा जा रहा है, भेज के अचानक कुछ अजीब सा आवाज कर रहा है दोस्तों। जैसे कि आपका भी मोबाइल में अगर ये मैसेज आया हुआ तो अचानक अजीब सा आवाज कर रहा होगा, तो इससे आप घबरा रहे होंगे। तो दोस्तों इससे आपको घबराना नहीं है दोस्तों, ये भारत सरकार द्वारा इमरजेंसी अलर्ट का मैसेज है दोस्तों। जैसे कि हमारे देश में किसी प्रकार का भूकंप, आंधी तूफान या किसी प्रकार का आतंकवादी हमला या किसी प्रकार से कोई अनहोनी घटना होने वाला है दोस्तों, तो जिससे आपको इस मैसेज के माध्यम से सावधान हो सकते हैं। जैसे कि हमारे देश में किसी प्रकार से भूकंप आने वाला है तो ये मैसेज आपके पास जाएगा, जिससे आप कुछ सावधान हो सकते हैं, कुछ सावधानी बरत सकते हैं। तो ये आपके पास ये मैसेज जा रहा है दोस्तों, ये टेस्ट के लिए जा रहा है, यानी भारत सरकार अभी इसका टेस्ट कर रहा है, लोगों के पास भेजा के ये मैसेज, ये एप्लीकेशन काम कर रहा है कि नहीं। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो चलिए अगला वीडियो मिलता है, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।